बाबूजी। ए नानी तो इतनी खुशी से नाची क्यों रही है वो? अरे बाबूजी, तुम्हारे नहीं पता गई बाहर ने जोर से पानी गिर रहा है, तो आज तो हमको स्कूल नहीं जाना पड़ेगा, तो आज तुम्हारी छुट्टी, तो मैं इसलिए बहुत खुश हो रहे। रुको जरा, सबर करो। अरे नानी यो ले रेनकोट, थके स्कूल तो जाना पड़ेगा। नहीं बाबूजी, मैं तो स्कूल जाना ही नहीं है, मैं तो स्कूल मैं तो स्कूल नहीं जाना।